अस्सलाम वालेकुम दोस्तों, उम्मीद करता हूँ कि सब भाई दोस्त खैरियत से होंगे। मैं मोहम्मद हसन बात कर रहा हूँ डेरा गाजी खान से। अल्हम्दुलिल्लाह आज एक छोटा सा सेट लेकर आए हैं माशाल्लाह, जो कि 3 बकरियाँ और जो है ना 2 बकरे हैं अल्हम्दुलिल्लाह। इन सेट की प्राइस भी आपको बता दूंगा और इनकी एज जो है ना अल्हम्दुलिल्लाह से 6.5 से 7 महीने है मेरा भाई। ओरिजिनल चीज़ें अल्हम्दुलिल्लाह राजनपुरी गुलाबी हैं। 2 बकरे अल्हम्दुलिल्लाह, ये नंबर 1 और नंबर 2 वाले ये दोनों बकरे खड़े हुए हैं अल्हम्दुलिल्लाह से। और बाकी जो है ना वो 3 बकरियाँ माशाल्लाह से। आपको एक एक करके दिखा देंगे अलग अलग करके, और जो है ना इनकी प्राइस मैं आपको कन्फर्म बता देता हूँ। और इनकी एज जो आपको मैंने बताई है 6.5 से 7 महीने है मेरा भाई। ये माशाल्लाह से पाँचों का सेट आपको दिखा रहे हैं अल्हम्दुलिल्लाह से। एक एक करके दिखा दूंगा और इनको चला फिरा के दिखाऊंगा। और माशाल्लाह से ये नंबर 1 और नंबर 2 वाले ये दोनों बकरियां अल्हम्दुलिल्लाह से इनकी एज जो है ना 6.5 से 7 महीने है मेरा भाई। बाकी ये 3 बकरियां खड़ी हुई हैं अल्हम्दुलिल्लाह, इनको क्रॉस में बाकी अल्हम्दुलिल्लाह से ये डेढ़ महीना बाकी होगा अल्हम्दुलिल्लाह। ओरिजिनल राजनपुरी गुलाबी हैं, तोता फेस वाली अल्हम्दुलिल्लाह चीज़ें हैं। ये पाँचों का सेट आपको जो है ना फाइनल 75,000 रुपये का मिलेगा मेरा भाई। 15,000 रुपये फ़ी बकरी लगेगी अल्हम्दुलिल्लाह से। कार्गो जो है ना हमारी आल पाकिस्तान मौजूद है। जो भाई जहाँ मंगवाना चाहते हैं अल्हम्दुलिल्लाह घर बैठे मंगवा सकते हैं। जो भाई इंशाल्लाह टोकन पहले कराएगा या डील करेगा, इंशाल्लाह मेरी डील उसी के साथ ही होगी। और कार्गो का जो है ना 500 रुपया एक का लेते हैं आल पाकिस्तान में, जहाँ भी आप भाईजान मंगवाना चाहो अल्हम्दुलिल्लाह से। चीज़ें आप खुद चेक करें अल्हम्दुलिल्लाह। ये नंबर 1 और नंबर 2 वाले ये दोनों बकरे खड़े हुए हैं, और बाकी ये जो है ना 3 बकरियाँ माशाल्लाह से। आपको अलग अलग करके दिखा देते हैं और एक एक करके मैं दिखा देता हूँ इन पाँचों को, ठीक हो गया। ये चीज़ें चेक करें अल्हम्दुलिल्लाह से, एक एक चीज़ें चेक करें माशाल्लाह। राजनपुरी गुलाबी कोई दाग धब्बा नहीं है पाँचों में अल्हम्दुलिल्लाह से, ओरिजिनल चीज़ें हैं ये अल्हम्दुलिल्लाह। इन पाँचों के जो है ना फेस भी चेक करें अल्हम्दुलिल्लाह से, और आपको जो है ना एक ही करके मैं चेक करा देता हूँ मेरा भाई। ये 3 बकरियाँ वो खड़ी हुई हैं और ये 2 बकरे खड़े हुए हैं माशाल्लाह। अगर 2 बकरे कोई अकेले लेना चाहेगा तो 17,000 रुपये का एक मिलेगा मेरा भाई। ये बकरियाँ 15-15 हज़ार के हिसाब से, और 2 बकरे और 3 बकरियाँ 75,000 का पूरा सेट मिलेगा मेरा भाई। बिल्कुल ही मुनासिब प्राइस दे रहे हैं अल्हम्दुलिल्लाह से। प्राइस के बिल्कुल चैलेंज होगा। 6.5 से 7 महीने इनकी एज है मेरा भाई, और आपको जो है ना एक एक करके मैं दिखा देता हूँ अभी। और ये भाईजान ये नंबर 1 पर आ रही है माशाल्लाह से। चीज़ों को चेक करें, ओरिजिनल और आला क्वालिटी वाली माशाल्लाह। इनके फेस चेक करें, जैसे तोते का फेस होना अल्हम्दुलिल्लाह। आपको एक ही करके दिखाते हैं। ये नंबर 1 पर ये बकरी आ रही है माशाल्लाह से। ये देखें क्लियर चीज़ें होंगी बिल्कुल अल्हम्दुलिल्लाह से। ये नंबर 1 पर आ रही है, नंबर 2 भी आपको चेक करा, और ये नंबर 2 पर ये बकरा आ रहा है अल्हम्दुलिल्लाह से। बकरे को चेक करें और हाइट और लेंथ चेक करें माशाल्लाह। ओरिजिनल चीज़ें बिल्कुल आला क्वालिटी वाली। ये नंबर 2 पर जो है ना बकरा आ रहा है अल्हम्दुलिल्लाह से। और नंबर 3 भी मैं आपको चेक करा दूंगा। नंबर 1 भी आपको चेक करा है, और नंबर 2 पर ये बकरा आ रहा है माशाल्लाह से। ओरिजिनल चीज़ें, एक थोड़ा सा दब्बा है, बाकी अल्हम्दुलिल्लाह क्लियर चीज़ें मेरा भाई। ये नंबर 2 पर जो है ना बकरा आ रहा है अल्हम्दुलिल्लाह से। ये चीज़ है अल्हम्दुलिल्लाह से। आपको जो है ना नंबर 3 भी मैं दिखा देता हूँ मेरा भैया। 2 आ गए हैं टोटल अल्हम्दुलिल्लाह, और नंबर 3 भी मैं आपको दिखा देता हूँ। और ये मेरा भैया नंबर 3 पर बकरा आ रहा है माशाल्लाह से। बकरे को चेक करें, गुलाबी आंखों में और गुलाबी होंठ माशाल्लाह से। ये नंबर 3 पर जो है ना ये बकरा आ रहा है माशाल्लाह। ये देखिए क्लियर चीज़ है अल्हम्दुलिल्लाह। ओरिजिनल चीज़ें, जो चीज़ें होंगी बिल्कुल ऐब नुक़्स पाक होंगी मेरा भैया। चीज़ें चेक करें। ये नंबर 3 पर बकरा आ रहा है, ये देखें चीज़ चेक करें अल्हम्दुलिल्लाह। और 2 बकरियाँ भी आपको मैं दिखा देता हूँ। और ये नंबर 4 पर आ रही है मेरा भाई। चीज़ें चेक करें अल्हम्दुलिल्लाह। ओरिजिनल गुलाबी चीज़ें अल्हम्दुलिल्लाह से। ये नंबर 4 पर है, और नंबर 5 भी मैं आपको दिखा देता हूँ, और एक साथ में मैं इनको दिखा दूँगा चला फिरा के मेरा भाई। ये चीज़ें चेक करें। और ये मेरा भाई ये नंबर 5 पर बकरी आ रही है माशाल्लाह। बकरी को चेक करें, हाइट और लेंथ चेक करें माशाल्लाह। सभी की सभी डबल हड्डी में खड़ी हुई हैं, और ओरिजिनल चीज़ें मेरा भाई। आपको जो है ना पाँचों मैं एक साथ भी दिखा देता हूँ मेरा भाई। ये चीज़ें चेक करें अल्हम्दुलिल्लाह से। ये मेरा भाई आप 5 की 5 सेट पूरा चेक कर लें माशाल्लाह से। ये आपको जो है ना इकट्ठे मैं दिखा रहा हूँ मेरा भाई। एक एक करके भी दिखाया है, और जो है ना ये पूरा सेट भी चेक करें माशाल्लाह से। ओरिजिनल चीज़ें और क्लियर साफ़ चीज़ें मेरा भाई। आपको जो है ना इनको चला फिरा के भी दिखा देते हैं, और एक एक करके चेक कराते हैं।